ਸਵਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਵਿਸਮਿਕ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਰਿਵੀਜ਼ਨ ਚ ਵਿਸਮਿਕ ਵਿਸਮਿਕ ਚਿੰਨ ਵਿਸਮਿਕ ਚਿੰਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾ ਕਦੇ ਵਿਸਮਿਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵਿਸਮਿਕ ਭਰਨਾ ਵੀ ਹੈ ਤਾਂ ਨਾਲ ਵਿਸਮਿਕ ਚਿੰਨ ਭਰੋਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਕੋਈ ਸੈਂਟੈਂਸ ਆਉਂਦਾ ਉਹਦੇ ਚ ਵਿਸਮਿਕ ਭਰੋ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਿਖਵਾਉਣਾ ਚਾਰ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆਉਣੇ ਹਨ ਪੇਪਰ ਵਿੱਚ ਚਾਰ ਸੈਂਟੈਂਸ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਲਿਖਵਾਉਣੇ ਨੇ ਜਿੱਥੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏ ਕਿਸ ਟਾਈਪ ਦਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆ ਸਕਦਾ ਪਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵਿਸਮਿਕ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਰਿਵਿਊ ਕਰ ਲਓ ਵਿਸਮਿਕ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਹਨੂੰ ਨੇ ਕੌਣ ਦੱਸੇਗਾ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਕਿਉਂਕਿ ਛੋਟੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਆਉਣੇ ਨੇ ਵਿਸਮਿਕ ਕਿਸ ਨੂੰ ਆਖਦੇ ਹਨ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਦੱਸੋ ਕਿਸ ਨੂੰ ਆਖਦੇ ਹਨ ਯੈਸ ਬੇਟੇ ਆਪਾਂ ਆਲਰੇਡੀ ਪੀਟੀ 3 ਚ ਵੀ ਕੀਤਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਗਮੀ ਹੈਰਾਨੀ ਦੇ ਭਾਵ ਹੈਰਾਨੀ ਦੇ ਭਾਵ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰੋ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣ ਲਈ ਵਰਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਸ਼ਬਦ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ ਬੇਟੇ ਕਿਉਂਕਿ ਛੋਟੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਆਉਣੇ ਹਨ ਲਈ ਵਰਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਸ਼ਬਦ ਵਿਸਮਿਕ ਹਨ ਮਨ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਗਮੀ ਹੈਰਾਨੀ ਦੇ ਭਾਵ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨੂੰ ਜੇ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਹੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਨਾ ਭਾਵ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਬੇਟੇ ਵਿਸਮਿਕ ਤੇ ਵਿਸਮਿਕ ਭਾਵ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਨ ਲਈ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਵਿਸਮਿਕ ਚਿੰਨ ਜਿਹਨੂੰ ਐਕਸਲਾਮੇਟਰੀ ਸਾਈਨ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਥੋਂ ਬਿਨਾਂ ਵਿਸਮਿਕ ਦੇ ਭਾਵ ਨਹੀਂ ਆ ਉਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਮ ਸ਼ਬਦ ਬਣੇਗਾ ਜੇ ਵਿਸਮਿਕ ਚਿੰਨ ਲੱਗੇਗਾ ਤਾਂ ਵਿਸਮਿਕ ਭਾਵ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਣੇ ਆ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਵਿਸਮਿਕ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕਿਸਮਾਂ ਦੇ ਯੈਸ ਪਹਿਲੇ ਗਿਣਤੀ ਦੱਸੋ ਨੌ ਕਿਸਮਾਂ ਦੇ ਨੌ ਕਿਸਮਾਂ ਦੇ ਹਨ ਫਸਟ ਕਿਸਮ ਬੋਲੋ ਫਸਟ ਪ੍ਰਸ਼ੰਸਾ ਵਾਚਕ ਤੋਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰੀਏ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਸੰਬੋਧਨੀ ਵਿਸਮਿਕ ਇੱਕ ਵਿਸਮਿਕ ਦੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਤਿਆਰ ਕਰ ਲੋਗੇ ਨਾ ਸਾਰੇ ਵਿਸਮਿਕ ਦੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਉਵੇਂ ਹੀ ਬਣਾਉਣੀ ਜੋ ਟਾਈਟਲ ਹੈ ਨਾ ਉਹਦੇ ਭਾਵ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਸੰਬੋਧਨੀ ਵਿਸਮਿਕ ਜਿਵੇਂ ਸਟਾਰਟ ਕਿਵੇਂ ਦੋਗੇ ਦੱਸੋ ਉਹ ਵਿਸਮਿਕ ਜੋ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣ ਲਈ ਵਰਤੇ ਜਾਣ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ ਵਿਸਮਿਕ ਜੋ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਨ ਲਈ ਵਰਤੇ ਜਾਣ ਜੋ ਟਾਈਟਲ ਹੈ ਨਾ ਉਹੀ ਭਾਵ ਨੇ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਰੇ ਵਿਸਮਿਕ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਬੱਚੇ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਵਿਸਮਿਕ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਸੈਕਿੰਡ ਵਨ ਇਹਦੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਬੋਲੋ ਨਾਲ ਨਾਲ ਕੌਣ ਬੋਲੇਗਾ ਹਾਂ ਵੇਖ ਵੇ ਮੁੰਡਿਆ ਨੀ ਕੁੜੀਏ ਕੋਈ ਮੂਰਖਾ ਠੀਕ ਹੈ ਬੱਚਿਓ ਨੌਜਵਾਨੋ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਓਏ ਤੇ ਨੀ ਨਾਲ ਹੀ ਬਣਨਾ ਬੱਚਿਓ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਨੌਜਵਾਨੋ ਤੁਸੀਂ ਰਲ ਕੇ ਸੜਕਾਂ ਸਾਫ਼ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਨੁਹਾਰ ਬਦਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸੰਬੋਧਿਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੰਬੋਧਨੀ ਵਿਸਮਿਕ ਡਨ ਕੀ ਆਉਣਾ ਬੇਟੇ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਨ ਲਈ ਵਰਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਵਿਸਮਿਕ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਰ ਲਓਗੇ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਈਜ਼ੀਲੀ ਤੁਸੀਂ ਚੁਣ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹੋ ਫਿਲ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿਸਮ ਵੀ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਚੁਣ ਕੇ ਪਰ ਜਦੋਂ ਚੁਣਨਾ ਆਏ ਤੇ ਕਿਸਮ ਦੱਸਣੀ ਆਏ ਇਕੱਲਾ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਚੁਣੋਗੇ ਨਹੀਂ ਨਾਲ ਵਿਸਮਿਕ ਚਿੰਨ ਨੂੰ ਵੀ ਅੰਡਰਲਾਈਨ ਕਰੋਗੇ ਸੈਕਿੰਡ ਕਿਸਮ ਬੋਲੋ ਪ੍ਰਸ਼ੰਸਾ ਵਾਚਕ ਵਿਸਮਿਕ ਪ੍ਰਸ਼ੰਸਾ ਜਾਂ ਖੁਸ਼ੀ ਵਾਚਕ ਵੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਨਵਾਂ ਨਾਮ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਆਇਆ ਖੁਸ਼ੀ ਵਾਚਕ ਕਿਉਂਕਿ ਇਕੱਲੇ ਪ੍ਰਸ਼ੰਸਾ ਦੇ ਭਾਵ ਪ੍ਰਗਟ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਇਹਦੇ ਚ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਭਾਵ ਵੀ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਣੇ ਉਹ ਵਿਸਮਿਕ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਬਣਾਓ ਪ੍ਰਸ਼ੰਸਾ ਜਾਂ ਯੈਸ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਭਾਵ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਨ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਵਿਸਮਿਕ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਟੇਬਲ ਬਣਾ ਕੇ ਕਰੋ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਟੇਬਲ ਬਣਾ ਕੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ ਚ ਮੈਕਸੀਮਮ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਸ ਆ ਜਾਣ ਠੀਕ ਹੈ ਬੇਟੇ ਇੱਥੇ ਵਿਸਮਿਕ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ ਸੰਬੋਧਨੀ ਵਿਸਮਿਕ ਇੱਥੇ ਭਾਵ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ ਮੀਨਸ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਇੱਥੇ ਭਾਵ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਹਨੂੰ ਨੇ ਇੱਥੇ ਉਦਾਹਰਨਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ ਵਾਕਾਂ ਵਿੱਚ ਆਪੇ ਹੀ ਬਣਾਉਣੀਆਂ ਆ ਜਾਣੀਆਂ ਜਦੋਂ ਮੈਕਸੀਮਮ ਉਦਾਹਰਨਾਂ ਲਿਖਾਂਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਬੇਟੇ ਸੰਬੋਧਨੀ ਵਿਸਮਿਕ ਸੰਬੋਧਨ ਦੇ ਭਾਵ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਨ ਲਈ ਜਾਂ ਬੁਲਾਉਣ ਲਈ
सिर्फ एक जो दो शब्द लिख लो इन्हें सेंटेंस तो तुसी बना ही लेना सेंटेंस फॉर्मेशन अपने आप बन जानी इतने की लिखोगे ओए मुंडिया नाल विस्मिक चिन्ह नी कुड़िए विस्मिक चिन्ह बच्चियों विस्मिक चिन्ह ठीक है बच्चे नौजवानों विस्मिक चिन्ह इस तरह बनाना है तुसी हुण अपनी नोटबुक से फिर तुहानू ईजीली रिवाइज हो जाएंगे सैकेंड वन एक एक लाइन छोड़ के प्रशंसा वाचक ਕਿੱਥੇ ਕੀ ਲਿਖਣਾ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਨੂੰ ਨੇ ਪ੍ਰਸ਼ੰਸਾ ਜਾਂ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਭਾਵ ਸੈਂਟੈਂਸ ਆਪਣੇ ਆਪ ਬਣਾਓਗੇ ਉਹ ਵਿਸਮੇਕ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਵਰਡ ਯਾਦ ਕਰ ਲਓ ਉਹ ਵਿਸਮੇਕ ਜੋ ਪ੍ਰਸ਼ੰਸਾ ਜਾਂ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਭਾਵ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਨ ਲਈ ਵਰਤੇ ਜਾਣ ਠੀਕ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਛੋਟੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਆਉਣੇ ਹਨ ਇਹ ਇਹਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ ਲਓ ਸਿਰਫ ਪਹਿਲਾ ਵਰਡ ਯਾਦ ਕਰ ਲਓ ਲਾਸਟ ਵਰਡ ਉਹ ਵਿਸਮੇਕ ਲਾਸਟ ਏ वरते जान भाव प्रगट करने लई वरते जान खुशी दे भाव हुण इहदी एग्जाम्पल बोलो शाबाश प्रशंसा लई आ गया खुशी लई आहा वाह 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 ठीक है बल्ले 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 ठीक है बच्चे थर्ड वन इज ऑपोजिट ही कर लो प्रशंसा का ऑपोजिट शोक वाचक इतने शौक नहीं लिखना पर इतने थोड़ी जी डेफिनेशन चेंज नहीं शोक दे भाव नहीं लिखना दुख जां गमी दे भाव प्रगट करन वाले विस्मिक नो शोक वाचक विस्मिक कहते हैं जां ओ विस्मिक तो स्टार्ट कर लो जां दुख जां गमी दे भाव प्रगट करन वाले शब्दां नू ਹਾਂਜੀ ਇਹਦੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਬੋਲੋ ਹਾਏ ਅਫਸੋਸ ਯੈਸ ਨਾਲ ਵਿਸਮਿਕ ਚਿੰਨ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਦੈਨ ਓ ਮਾਈ ਗੋਡ ਉਈ ਓਹੋ ਓਹੋ ਇਹ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਓਹੋ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਕੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਹੋ ਗਿਆ उफ उफ ठीक है हाय ओए रब्बा हाय जा हाय ओए रब्बा ये की पाना वर्त गया हाय ओए रब्बा भी हो सकता ठीक है ओहो आज मेरे नाल के ही बनी ठीक है नेक्स्ट नेक्स्ट बोलो सतिकार वाचक विस्मिक सतिकार होए होए बदनामी चा पिटकार वाचक यस बेटे बोलो सतिकार वाचक ओ विस्मिक जो ओ विस्मिक जो सतिकार दे भाव प्रगट करन धन भाग जी आवन आओ जी आइए जी बैठिए जी ठीक है बेटे सारे नाल विस्मिक चिन्ह जो टाइटल है वही लिखो सतिकार दे भाव प्रगट करने वाले विस्मिक नो मेन वर्ड की है धन भाग तो साडे घर आए ठीक है किड़ी दे घर नारायण आए आओ जी जी आया नू आइए जी आइए जी हुण इहदा उल्टा करो सतिकार दी थां ते की मिलदी है यस फिर तुहानू याद रहणगे ना ओपोजिट वर्ड करके कर लो पहले फिटकार वाचक विस्मिक ये केड़े भाव मिलदे है फिटकार च लानत दे भाव ठीक है फिटकार दे जां लानत दे वेरी गुड लानत दे भाव किसी नू लानत देनी है कि तू एक ही किता बेशरम बेहया बदतमीज ठीक है दुर लानत दफा हो जा हो ठीक है होए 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 करवाती तू देन और कोई बोलो नहीं नहीं मूर्खा तो ये मूर्खा
संबोधन च। नेक्स्ट नहीं बन जाते सत्यानाश, ठीक है सत्यानाश, बेअकल, ठीक है नेक्स्ट नेक्स्ट वर्ड बोलो बेटे। गाली गलोच वाली भाषा नहीं दूंगी। नंबर सिक्स हैरानीवाचक, हैरानी दे पाव बोलो। अच्छा सच्ची, यस सच्ची बिल्कुल करेक्ट है बेटे। हैं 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 हला, अच्छा ठीक है। और कई बारी ना हैरानी वाचक च वाह भी आ जाता है, ठीक है ना, एक वाह प्रशंसा ले आंदा ना। अच्छा अच्छा नहीं पाना, अच्छा अच्छा एदा, अच्छा उन्हें कमाल कर दिता। नेक्स्ट नेक्स्ट बेटे एदा नहीं एदे नाल दा करो, इच्छा वाचक, इच्छा दे भाव, जो तुसी चाहते हो, इच्छा दे भाव प्रगट करने वाले विस्मय, इच्छा वाचक विस्मय, ओदे लई एक पर्टिकुलर वर्ड है काश। काश मेरी भी चंगी नौकरी लग जाती, हे दाता हे दातार मेरे औगन बख्श लै, ठीक है हे रब्बा हे मालक हे दातार, ठीक है। नेक्स्ट हे दातार वे वाहे, ये सारे वाहेगुरु नु संबोधित करने वाले शब्द ने। अच्छा एदी थां ते हे परमात्मा भी आ सकता है, हे परमात्मा भगवान, जेड़े हिंदी च वर्ड आंदे वो नहीं देने बेटे, ठीक है। नेक्स्ट असीस वाचक, नंबर एट असीस वाचक विस्मय, वेरी गुड। कादे भाव प्रगट करने है, आशीर्वाद दे, भला होवे, बुढ़ सुहागन होवे, बुढ़ सुहागन होवे, बच्चे जीन, साई जीवे, जुग जुग जियो, वधो फुलो, रब भला करे, भला होवे, रब भला करे, जुग जुग जियो, सदा सुहागन रहो, बुढ सुहागन होवे, साई जीवे, साई जीवे, तेरा पति जिंद, तेरा पति हमेशा जिंदा रहे। मीन तू बुढ सुहागन है, तू वड्डी उम्र तक तू सुहागन ही रहे, ठीक है। लास्ट वन इज सूचना वाचक, सूचना वाचक, सुचेत करन दे भाव प्रगट करन लई, सुचेत करन दे, सावधान करन दे भाव प्रगट करन लई, ठहर जा, रुको, ठहरो, सावधान, खबरदार, बहुत सारे वर्ड ने, ठीक है बच्चे। हुण आपां गल करिए सेंटेंस, हुण तुसी लिखो सेंटेंस, इन्हां नूं फोकस करके तुसी ध्यान नाल करना, जो जो मैं सेंटेंस बोलांगी, जिवें जिवें पेपर च भी आने हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, ओहो तुहाडे नाल बहुत बुरा होया, ओहो, फर्स्ट सेंटेंस इज,
ओहो तुहाडे नाल बहुत बुरा। पहले सेंटेंस लिख लो, बाद च आपां डिस्कस करते हैं तुहाडी पार्टिसिपेशन नाल। फर्स्ट सेंटेंस पहले लिखो सही पंजाबी, करेक्ट पंजाबी लिखनी है, शुद्ध पंजाबी। ओहो नाल विस्मिक चिन्ह बटे। टाइटल की दोगे? टाइटल दो, दसे अनुसार करो, जो पूछे ओदे अनुसार करना है, ठीक है। डू एज डायरेक्टेड, दसे अनुसार करो। फर्स्ट सेंटेंस इज ओहो ओहो तुहाडे नाल बहुत बुरा होया। विस्मिक चुनो, किस्म दसो। नेक्स्ट नेक्स्ट सेंटेंस अड़िया, वे अड़िया वे अड़िया वे मुंडिया, अलग अलग विस्मिक चिन्ह पाके, वे अड़िया वे अड़िया वे मुंडिया, विस्मिक चिन्ह अड़िए अड़िए विस्मिक चिन्ह। नी चलिए नी चलिए विस्मिक चिन्ह। किस किस्म दे विस्मिक हन? किस्म दसनी बेटे। नी चलिए नी कुड़िए अड़िए संबोधनी विस्मिक, ठीक है बच्चे, संबोधनी विस्मिक। किस किस्म दे विस्मिक हन? मीन्स एक इस तरह का क्वेश्चन आना, एक विस्मिक चुनो ते किस्म दसो, एक इस तरह का क्वेश्चन पहले इस तरह दे कर लो। नेक्स्ट है अगे ब्लैंक करो। नेक्स्ट सेंटेंस थर्ड सेंटेंस ब्लैंक, मेरे दादा जी नूं की हो गया? विस्मिक शब्द विद विस्मिक चिन्ह भरो, विस्मिक भरो, विस्मिक भरो। यस ठीक है। हाय रब्बा, हाय ओए रब्बा लिखो, जा हाय रब्बा नाल विस्मिक चिन्ह आप पाना है। हाँ जे नहीं पाओगे हाफ मार्क्स जाना थोड़ा, क्योंकि तुसी विस्मिक भरो कहता था, विस्मिक भरना मीन्स विद विस्मिक चिन्ह। जदों चुनना भी है तो विस्मिक चिन्ह अंडरलाइन होया होना चाहिए, नहीं तो अद्धा नंबर उत्थे भी जाना थोड़ा। ये गल ध्यान च रख लो बेटे, क्योंकि विस्मिक चिन्ह तो बिना विस्मिक वाक नहीं हुंदा, ठीक है बेटे। नेक्स्ट सेंटेंस, ये थर्ड क्वेश्चन हो गया। जिस टाइप दे आने क्वेश्चंस, एक डेफिनेशन हो गई, ठीक है। हुण अगे क्वेश्चन लिखो। बेटा मेरी गल तां सुन के जाई, बेटा बेटा तो बाद विस्मिक चिन्ह, मेरी गल तां सुन के जाई, इस वाक विच केड़ा विस्मिक वर्त्या है, केड़े विस्मिक दी वरतों होई है? हाँ इथे अंडरलाइन कर लई नहीं क्या की क्या गया? हाँ जी सिर्फ की पूछा गया, और अंडरलाइन कर दोगे तो बहुत ही वधिया, तुहानू पता भी लग जाएगा, ठीक है ना। तुसी करोगे भी, क्योंकि तुसी इन्ना को प्रैक्टिस कर लेनी, तुहाडी अपने आप ही अंडरलाइन होना वर्ड। बेटा मेरी गल सुन के जाई मीन्स बेटे नू संबोधित किया, एदी थां ते पुत्तर भी हो सकता सी, धीए भी हो सकता, ये मेरी गल सुन के जाई, ठीक है बेटे। बेबे जी मेरी गल सुन के जायो, वड्डियां नू कहता, बेबे जी लाता नाल, बेबे जी नू संबोधित करता, ठीक है। लेखक ने कह दिता, बेबे जी मैं चलिया, जदो लेखक पटियाले चलिया, पढ़िया सी वार्तक लेख बेबे जी। यस अगला सेंटेंस, काश विस्मिक चिन्ह मैं शहनशाह हुंदा, काश मैं शहनशाह, कहिंदे शहनशाह बन जो फिर, हाँ शहनशाह बन के पर निमर होना जरूरी है, शहनशाह। काश मैं शहनशाह हुंदा, नेक्स्ट सेंटेंस
उई उई ओ हो हाय अफसोस किस किस्म दे विस्मिक हन शोकवाचक विस्मिक उई हर एक तो बाद विस्मिक चिन्ह पाओ उई ये तो रिवाइज करने वाली गल है ना तुसी देखो पहला भी किते हुन फिर दोबारा वर्ड आ गए ना उई ओहो हाय हाय रब्बा अफसोस किस किस्म दे विस्मिक हन किस किस्म दे विस्मिक हन शोकवाचक विस्मिक दुख दे भाव प्रगट किते ने इन्हां विच इन्हां शब्दां नाल केड़े भाव प्रगट हुंदे बेटे दुख दे भाव नेक्स्ट खुश रहो ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੀਤਾ ਖੁਸ਼ ਰਹੋ ਖੁਸ਼ ਰਹੋ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਬੁਢਾਪੇ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਬਣਿਆ ਵਿਸਮਿਕ ਚਿੰਤਾ ਆਣਾ ਹੀ ਆਣਾ ਬੇਟੇ ਖੁਸ਼ ਰਹੋ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਬੁਢਾਪੇ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਬਣਿਆ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਬੁਢਾਪੇ ਦੀ ਡੰਗੋਰੀ ਬਣਿਆ ਡੰਗੋਰੀ ਮੀਨਸ ਸਹਾਰਾ ਉਹ ਵਿਚਾਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਡੰਗੋਰੀ ਫੜਨੀ ਪੈਂਦੀ ਨਾ ਸੋਟੀ ਕਹਿੰਦੇ ਵੈਸੇ ਤੇ ਜੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਡੰਗੋਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਬਣ ਜਾਣ ਸਿਆਣੇ ਬੱਚੇ ਤਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਵਿਚਾਰੇ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਹੀ ਹੋਣਗੇ ਨਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮੀਨਸ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਦੌਲਤ ਆ ਜਾਏ ਸ਼ੋਹਰਤ ਮਿਲ ਜਾਏ ਪਰ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁਰਕਾਰਨਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਤਿਕਾਰਨਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬਲੈਸਿੰਗਸ ਨਾਲ ਹੀ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ हाँ बेटी खुश रहो नो असीस वाचक ये तो बुजुर्गों ने असीस दिती है कि तुसी हमेशा खुश रहो एदी थां ते हमेशा भी आ सकदा एदे अगे हमेशा वर्ड ला लो भावे हमेशा खुश रहो सदा खुश रहो सदा भी आ सकदा पर तुसी किन्नू देखना विस्मित चिन्ह नू भी इत्थे सदा लिख सकदे हो जदों तुसी किसे नू विश करदे हो इंग्लिश कर दे ना ऑलवेज ब्लेस्ड ठीक है सदा खुश रहो नेक्स्ट है विस्मिक चिन्ह तू अजे इत्थे ही घूमदा फिरदा है तू अजे इत्थे ही घूम फिर रहा है मीन्स कोई पुराना दोस्त मित्र मिल गया ओनू लगता कि तेरा मेरा दोस्त अजे इत्थे घूम फिर रहा अजे बाहरले मुल्क गया ही नहीं है है तो ही पता लग गया बेटे है तू अजे इत्थे घूम फिर रहा है यस केड़ा विस्मित हैरानी वाचक नेक्स्ट वेख्यो अगे सड़क खराब है वेख्यो तो बाद विस्मिक चिन्ह हां जी पता लग जाता ना वेख्यो तो बाद वेख्यो धोखेबाजा तो बच के रहो ठीक है ये भी सावधान किता है सावधान जा सुचेत करना किसी नु चुकन्ना करना ਕਿ ਚਾਪਲੂਸਾਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ ਵੇਖੀ ਲਿਸਨ ਵੇਖੀ ਸ਼ਬਦ ਵੀ ਆ ਸਕਦਾ ਹੈ ਵੇਖੀ ਯੈਸ ਬੇਟੇ ਵੇਖੀ ਸ਼ਬਦ ਵੀ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ ਵੇਖੀ ਚਾਪਲੂਸਾਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੀ ਕਿ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਹਰਾਹ ਤੇ ਚੱਲਦਿਆਂ ਤਾਂ ਬੜੇ ਧੋਖੇਬਾਜ਼ ਵੀ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਬੜੇ ਚਾਪਲੂਸ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਅਜਿਹੇ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹਿਣਾ ਫਿਰ ਕਿਹੜੇ ਸ਼ਬਦ ਚ ਕਿਹੜੇ ਵਿਸਮਿਕ ਚ ਆਏਗਾ ਯੈਸ ਕਿਹੜੇ ਵਿਸਮਿਕ ਚ ਆਏਗਾ सूचना वाचक विस्मिक ठीक है बेटे सेंटेंस कितने हो गए बच्चे 9 लास्ट सेंटेंस लिखो हे दाता विस्मिक चिन्ह मीर परिया हाथ रखो हे दातार मीर परिया हाथ रखो इच्छा वाचक विस्मिक
हे दतार इच्छावाचक विस्मिक। यस बेटे हुण आपां ऐड़ा भाग मुहावरे करदे हां थोड़े जे ऐड़ा भाग मुहावरे। यस मैं बच्चे अर्थ बोलदी हां तुसी मुहावरा सोचो क्योंकि तुसी मुहावरे ऑलरेडी किते हुए हैं। चलो एक सेंटेंस बोलांगी जिवें पेपर विच आने ने ते मुहावरा भरना है। ठीक है गुरदीप अपना मतलब हल करके गुरदीप ने अपना मतलब हल करके डैश अगो मुहावरा पढ़ लो ऐड़ा भाग। गुरदीप ने अपना मतलब हल करके अगो फिल इन द ब्लैंक मुहावरा पढ़। यस प्राची का आंसर ठीक है अखां फेर लिया। गुरदीप ने अपना स्वार्थ सिद्ध करके गुरदीप ने सेंटेंस लिखो मुहावरा भरो। गुरदीप ने अपना स्वार्थ सिद्ध करके स्वार्थ सिद्ध कर लिख लो जा मतलब हल करके अगो मुहावरा भरो टुकवा सिर्फ ऐड़ा भाग क्योंकि ईड़ी भाग आप कल ऑलरेडी कर चुके हैं। ठीक है ऐड़ा भाग मुहावरा भरो कोई कि जदों कोई इंसान अपना स्वार्थ सिद्ध कर लैंदा तां की है अखां फेर लईआं। ठीक है कंप्लीट आना चाहिए। नेक्स्ट पेपरों तो बाद बच्चे अगे फिल करो ऐड़ा भाग मुहावरे चो ये नहीं लिखना घोड़े वेच के सुनते हैं वो तो घग्गा भाग आ गया थोड़े सिलेबस च नहीं है ये नाल दा ही है उन्हूं मुहावरा नहीं बनता ਇਹਦਾ ਨਾਲ ਹੀ ਹੈ। ਨੀਂਦ ਆਉਣਾ ਵਰਡ ਇਹਦੇ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਵਰਡ ਲਾ ਦਿਓ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਐੜਾ ਭਾਗ ਵਰਡ ਆਉਣਾ ਐੜਾ ਚੋਂ ਹਾਂਜੀ ਟਰਾਈ ਕਰੋ ਹੈਂ ਪੇਪਰਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੱਚੇ ਜਾਂ ਕਿਸਾਨ ਫਸਲਾਂ ਦੀ ਕਟਾਈ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਸਾਨ ਫਸਲਾਂ ਦੀ ਕਟਾਈ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਾਂਜੀ ਯੈਸ ਆਪਣੀ ਨੀਂਦ ਸੌਂਦੇ ਹਨ ਆਪਣੀ ਮਤਲਬ अपनी मतलब चैन दी नींद। नेक्स्ट ये तो सी बेटे मुहावरा फिल करना ठीक है बाकी मुहावरे अपा मंडे दी क्लास करांगे उड़ा ते ऐड़ा भाग और नाल की करांगे बेटे रिवाइज बेबे जी वार्तक ठीक है बच्चे थैंक यू सो मच।